आज हम जो आपको नुस्खा बता रहे हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट, अच्छा और बढ़िया नुस्खा है। ये मुलट्ठी है। इसको मुलट्ठी भी बोला जाता है और मीठी काठी भी बोला जाता है और मीठी लकड़ी भी बोला जाता है। इसके क्या क्या फ़ायदे हैं ये मैं आपको बताता हूँ। इस मुलट्ठी को मुंह में डालकर चूसने से पुरानी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और इन चीज़ों को बहुत आराम मिलता है। अगर नाक से पानी बहता हो और सांस की तकलीफ़ होती हो और ऐसी खांसी कि आप दवाई लेकर थक गए हैं, आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही, ये आप 3 से 4 दिन मुंह में डालकर चूसें तो आपकी पुराने से पुरानी खांसी और गले की खराश, नज़ला, ज़ुकाम ठीक हो जाएगा। इसको हम चूस भी सकते हैं और इसमें गुड़ डालकर पानी में उबालकर काढ़ा भी बनाया जाता है। ये एक बहुत अच्छी जड़ी बूटी है जिससे कई फ़ायदे हैं। ये एक अच्छी है और इससे खांसी, गले की खराश, ज़ुकाम, नज़ला ये चीज़ें बिल्कुल ठीक हो जाती हैं। ये हर पंसार की दुकान पे आराम से मिल जाती है और ये सस्ता और सुंदर नुस्खा है और इस नुस्खे से कई मरीज़ों को फ़ायदे हुए हैं। मुलट्ठी भी बोला जाता है इसको, मीठी लकड़ी भी बोला जाता है और मीठी काठी भी बोला जाता है। ये आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगी। इससे आप मुंह में डालकर चूसें और इसको 3 से 4 दिन चूसने से गले की खराश, नज़ला, ज़ुकाम हत्ता कि अगर पुराना बुखार है तो बुखार को भी ये फ़ायदा देती है। ये एक बहुत अच्छी और सस्ता और सुंदर इलाज है। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बिल और शेयर करें, लाइक करें और अपने रिश्तेदारों और फ्रेंड्स को शेयर भी करें। और भी कोई समस्या हो तो उसके लिए आप हमें कमेंट्स में बताएं ताकि हम उस बीमारी का वीडियो बनाकर आपके पास भेज सकें। धन्यवाद।